ये बादल की चादर, ये तारों की हाथ मेरा थाम लो, साथ जब तक हो संग संग रहो सारी कट जानी तेरे लिए बन बैठा मैं। स्वागत करते हैं अपने YouTube चैनल पर। कैसे हो आप सभी लोग? आई होप आप लोग बढ़िया होने चाहिए। तो आज हम करने वाले हैं राइड, वो भी काफ़ी दूरी पर हम जाएंगे राइड करते हुए। अपनी सुपर बाइक है, आप लोग को तो पता ही। तो हम चलते हैं, फिर राइड के तैयारी करते हैं, फिर निकलते हैं राइड पर। ये देख लीजिए, हमने जो तैयारी बनाई ली है, अपना गोप्रो वोप्रो सब जो है सेट कर लिए हैं। फिर चलते हैं, तो चले यहाँ से। तो जो है हम चल रहे हैं मौसी के यहाँ, अकबरपुर से आजमगढ़ की ओर। यहाँ से लगभग 60 किलोमीटर की दूरी पर है। ये है अपनी बाइक, सुपर बाइक। तो हम निकल पड़े हैं। काफ़ी मज़ा आने वाला है इस वीडियो में, आपको बने रहिए हमारी वीडियो में। ये अपनी बाइक को हम फुल रफ्तार में भगाएंगे। फुल नहीं भगा पाएंगे क्योंकि पीछे दीदी बैठी हैं, इसीलिए। ये देखिए व्यू, बगल साइड में हमारे नहर है। नहर देखिए, नहर है, नहर शारदा नहर इसे बोलते हैं। चलिए हाईवे पर चलते हैं, फिर अपनी बाइक पर थोड़ा जो है स्पीड देते हैं। जो है अपने बाइक में पेट्रोल कम है, थोड़ा सा जो हम पेट्रोल डलवाते हैं अपनी बाइक में। ये देखिए फूटी एकदम से जो है लो है। चलिए थोड़ा सा जो हम पेट्रोल डलवाते हैं, फिर चला जाए राइड पर। हाईवे पर से हम निकलेंगे। एडेप्टर होता तो और मज़ा आता। आवाज़ जो है आपको साफ लगती। बस जैसे 2 दिन और आप लोग रुकिए, हम एडेप्टर खरीद रहे हैं। ठीक है, एक पेट्रोल टंकी आ गई, यहाँ तेल जो है डलवाते हैं, फिर निकलते हैं। हम राइड स्टार्ट कर रहे हैं। यहाँ से स्टार्ट होती है हमारी राइड। ऐसे मौसम रहे ना तो बाइक चलाने में काफ़ी मस्त लगता है यार। नाइस व्यू, बहुत ही मस्त व्यू है सामने का। बादल जो है छाए हैं ना, बहुत ही मस्त लग रहे हैं। बाइक चलाने में जो काफ़ी मस्त लगता है अगर ऐसे मौसम रहे। धूप भी नहीं लगता और जो है राइड करने में एकदम बढ़िया अलग फीलिंग आती है। और फंक्शन देखो, आप लोग मज़ा लीजिएगा राइड का। थोड़ा सा यार किसी को बैठाए है ना, नहीं तो और रफ्तार हम अपनी बाइक को देते हैं। ये चल रही है अभी 60 में चल रही है हमारी बाइक, 60 में चल रही है। अब यहीं से स्टार्ट होती है हमारी बाइक हाईवे पर। ये देखिए, चलिए अपने भाई को थोड़ा स्पीड देते हैं, ज़्यादा नहीं देंगे क्योंकि पीछे कोई बैठा है ना।
कथा सुन रहे हैं, भंडारा करा रहे हैं। गाँव की रोड है भाई। अपना भाई हल्दी ड्राइवर है, चिंता मत कीजिए, बस आप मज़ा लीजिए वीडियो में बस। ये देखिए कैसे निकालेगा, आप लोग देखिए बस। हाली जो है मौसी के गांव में आ गए। मौसी का घर है, मतलब मौसी का गांव है मौसी का। तो अभी चल रहे हैं घर मौसी के, इसी गांव में घर है। रोड देखिए, रोड कम गड्ढे ज़्यादा हैं। यही गांव है, ये आजमगढ़ में पड़ता है। गांव का रोड ऐसे ही होता है। भारी मौसी का घर अभी अपाकर्मात् भूतानि पिचासा सर्वतो दिशं सर्वेषां विरोधेन शांति कर्म समारभे भूत प्रेत पिचासाद्यापाकर्मान्तु राक्षसा अस्थान दश प्रचंड श्री करोमि भुवं सुतां भूतां